सीखी, हाँ जी बस सब बच्चे कर लो ऐदा ख्याल रखी, हाँ जी बस सब फूलो फलो और तुम भी सुन लो शोना, बस सब मेरे होके रहना, ज्यादा पार्टी करनी हो तो अपने माँ के साथ ही। मैं बारिश का मौसम हूँ, मेरा एतबार न करना, कुछ भी हो जाए यारा, मुझे तू प्यार न करना। जे होवे दूजा दिल ओ भी तेरे हाँ मैं नाम करा। अपना बापू स्वर्ग में राउंड क्या मारने गया, तेरे छोकरे लोग अपने एरिया में बहुत घुस रहे, तकलीफ हो जाएंगी तेरे को। यूं समाए। ओह क्या बात है जेठा भाई, आप मेरे दिल में कुछ यूं समाए जैसे बाजरे के खेत में सांड घुस आए। ढूंढना, एक बच्चे को कैरी करना कौन सी इतनी बड़ी बात है, बस थोड़ी सी तो तकलीफ होती है, छोटी मोटी प्रॉब्लम्स, नहाते हुए बाल चढ़ जाते हैं, फेस पे बॉयल्स, बॉडी पे रैशेस, हजारों इंजेक्शंस, बस कभी भी हंसते रोते हुए यूरिन निकल जाता है क्योंकि ब्लैडर बेबी के वेट की वजह से होल्ड नहीं कर पाता, फीवर, कोल्ड, कॉफ, कुछ भी हो जाए मेडिसिन नहीं ले सकते, नहीं तो बेबी पर असर पड़ेगा, पर इसमें कौन सी बड़ी बात है। अपने पसंद के कपड़े नहीं पहन सकते क्योंकि कुछ फिट नहीं होता, अपना फेवरेट खाना नहीं खा सकते क्योंकि अलाउड नहीं है, डिप्रेशन, मूड स्विंग, सब कुछ चुपचाप सहना पड़ता है ताकि बाकी सबका मूड खराब ना हो। पूरी बॉडी, पूरी सिस्टम सैक्रिफाइस कर लेती है एक माह 9 महीनों में। मेरी वफा का तूने अच्छा सिला दिया है, तुमने तो कह दिया बयां भी कर न पाए, तुमने तो कह दिया बयां भी कर न पाए। ट्रिगर दबाया और खेल खलास।